नमस्कार, प्रिंटर वाले में आप लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, हमारे पास एक प्रिंटर आया है कैनन का 2010 मॉडल है। ये यहाँ पे देखिए 2010 मॉडल दिख रहा है और कस्टमर जो लेकर आया अभी इसे हमारी दुकान पे रिपेयर कराने के लिए। इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि जैसे हम लोग प्रिंटर को पावर दे रहे हैं यहाँ से, तो प्रिंटर ऑन होने के बाद ये देखिए प्रिंटर जो है रेडी पोजीशन में आ चुका है। रेडी पोजीशन में आने के बाद यहाँ पे प्रिंटर के अंदर से आवाज़ आ रही है। प्रिंटर देखिए, ये देखिए, ये आवाज़ आ रही है, यहीं से आ रही है। यहाँ पे या तो कुछ फंसा हुआ है या कुछ कचरा उचरा आ गया है गियर साइड में। ये देखिए आवाज़ आप सुन पा रहे हैं। प्रिंटर को पूरी तरह से हमें खोलना पड़ेगा, डिसअसेंबल करना पड़ेगा और इसके बाद ही मालूम पड़ेगा कि कहाँ पे क्या फंसा हुआ है। अभी तो कुछ पता नहीं चल रहा है कि यहाँ से क्या प्रॉब्लम हो सकती है। फिलहाल मुझे यहाँ पे देखिए, ये जो उंगली दिख रहा है मेरा, यहाँ पे कुछ फंसा हुआ है प्रिंटर के अंदर में। ये मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये दिख रहा है आपको गियर के साइड में, ये इसको निकालना पड़ेगा, तब इसके बाद देखेंगे प्रिंटर का आवाज़ जा रहा है कि फिर से वापस आने की संभावना है। तो चलिए हम इसे डिसेंबल करते हैं। पहले प्रिंटर का जो बैक कवर है उसे हम लोग बाहर निकाल दिए हैं। ये रहा बैक कवर। तो यहाँ पे इस तरह से लगा हुआ था, इस तरह से लगा हुआ था बैक कवर। यहाँ पे हमने इसको निकाल के बाहर कर दिया है। उसके बाद देखिए यहाँ पे वो स्क्रू है प्रिंटर के बैक साइड में। ये प्रिंटर हो गया, इसका देखिए बैक साइड, यहाँ पे एक स्क्रू है और एक यहाँ पे स्क्रू दिया है। तो दोनों को हम लोग निकालेंगे स्क्रू ड्राइवर से और इसके बाद हम लोग प्रिंटर को डिसअसेंबल करते हैं। ये ढक्कन जो है, ब्लू ढक्कन है, इसको ऊपर करेंगे और फिर ये ब्लैक वाले इंक की तरफ से ये ढक्कन को ऊपर करेंगे और इसके बाद हमें ये खोलना है। इसके बाद ये वाला भी खोल देंगे। उसके बाद इसको बाहर निकालेंगे, फिर इसको बाहर निकालेंगे, फिर इसके बाद टॉप कवर को निकालेंगे। इसका जो स्कैनर वाला पार्ट है, ये वाला, ये जो है इसको बाहर यहाँ से निकालेंगे। यहाँ से देखिए स्प्रिंग दिया है, इसको बाहर करेंगे, ये बाहर आ जाएगा। स्कैनर यहाँ पे दिया है पीछे साइड में, यहाँ से सारे स्कैनर को निकाल देंगे। यहाँ से स्कैनर जो केबल है, ये दो केबल है, दोनों को निकाल के इसके बाद हम लोग टॉप कवर को हटाएंगे। दोस्तों देखिए प्रिंटर का जो है टॉप कवर तो हम लोगों ने निकाल के बाहर रख दिया है। यहाँ पे देखिए टॉप कवर बाहर निकल गया। दोनों केबल को सावधानी से निकालिए ताकि केबल यहाँ से डैमेज ना हो, इसका ट्रैक बना रहे। हमें ये वाइट वाले इसके कवर को निकालना है यहाँ से और फिर इसे निकालेंगे। इसके बाद ये वाले पैटर्न को निकालेंगे और ये वाले पार्ट्स को भी निकाल देंगे। इसके बाद ये वाले कवर को पूरी तरह बाहर निकालना पड़ेगा। वही पे आ गया, डबल हो गई।